نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولكم فيها ما تشتهي انفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم صدق الله العظيم محترم بزرگو عزیز ساتھیو ایک عالم یہ ہے جو ہمارے سامنے ہے جو ہمارا دیکھا اور بھالا اور پرکھا ہوا ہے یہاں کی ہر چیز کا ہم نے تجربہ کیا ہے یہاں کی مصیبتوں کا یہاں کی لذتوں کا یہاں کے آرام کا یہاں کی تکلیفوں کا یہاں کی مصیبتوں کا یہاں کی ہم نے تجربہ کر رکھا ہے تو ایک عالم تو یہ ہے اور ایک عالم وہ ہے جو اس کے بعد ہے اس عالم کو ہم نے دیکھا نہیں پرکھا نہیں جانچا نہیں لیکن یہ حقیقت ہے کہ عالم وہ بھی ہے جس طرح یہ عالم ہے اور اگر دیکھا جائے تو دونوں عالم برابر نہیں ہے عالم وہ بھی ہے عالم یہ بھی ہے برابر دونوں نہیں ہے یہ فانی ہونے والا ہے وہ باقی رہنے والا ہے مصیبتیں یہاں بھی ہیں مصیبتیں وہاں بھی ہیں راحتیں یہاں بھی ہیں راحتیں وہاں بھی ہیں مگر موازنہ اور مقابلہ اگر کیا جائے تو بڑا فرق ہے یہاں اگر مصیبت ہے تو وہ ختم ہو جائے گی یہاں مصیبت ہے تو وہ چند دنوں کے لیے ہمارے پیچھے رہے گی لیکن وہاں کی مصیبت بھی یہاں کی مصیبت کے برابر نہیں یہاں کی مصیبت خفیف ہلکی وہاں کی مصیبت کے مقابلے میں اور یہاں کی راحت اور لذت وہاں کی راحت اور لذت کے مقابلے میں کچھ بھی حیثیت نہیں رکھتی وہاں کی لذت بھی بڑی وہاں کی راحت بھی بڑی وہاں کی ہر چیز ہی بڑی ہے تو دوستوں اور بزرگوں ہمیں یہ چیز بتائی ہے انبیاء اکرام علیہ الصلوۃ والسلام نے دنیا حقیقت ہے مگر یہ بات ہے کہ اس حقیقت کو فنائیت ہے اس عالم کو فنائیت ہے آج ہم زندہ ہیں تو کل ہم باقی نہیں رہے گے آج ہماری نسلیں زندہ ہیں کہ تو کل وہ باقی نہیں رہے گی آج یہ دنیا زندہ و تابندہ ہے سورج جگمگا رہا چاند نکل رہا ہے ہمیں نظر آ رہا ہے ایک دن یہ ہوگا کہ یہ دنیا بھی باقی نہیں رہے گی یہ باتیں ہمیں قرآن نے بتائی یہ باتیں ہمیں رسول مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی تو یہ باتیں ہمیں پتہ چل گئی اور ہمیں معلوم ہو گیا کہ عالم یہ بھی ہے عالم وہ بھی ہے دونوں میں فرق ہے یہاں چند دنوں کے لیے آئے ہیں وہاں ہمیشہ ہمیشہ رہنا ہے جیسے آپ اس کو سمجھیے ماں کے پیٹ میں بچہ ہوتا ہے تو اس بچے کا ایک عالم ہوتا ہے ماں کے پیٹ کی ایک دنیا ہوتی ہے اگر اس بچے کو یوں کہا جائے کہ تو دنیا میں جائے گا اور وہاں کئی لاکھ گنی چوڑی اور لمبی زمین دیکھے گا وہاں تجھے پہاڑ بھی نظر آئے گے بہت بڑے بڑے وہاں تجھے بڑے بڑے باغات نظر آئے گے کھیتیاں نظر آئے گی نہریں نظر آئے گی طرح طرح کی چیزیں نظر آئے گی مصیبتیں بھی تجھ پر آئے گی خوشیاں بھی تجھ پر آئے گی غموں کے پہاڑ بھی توڑے جا سکتے ہیں اور اگر کسی وجہ سے فرض کر لو تو وہ سن بھی لے وہ باتیں اس کو سن بھی لے لیکن اس کے بات کامل طور پر سمجھ میں نہیں آئے گی لیکن اگر اس کے سمجھ میں یہ بات نہیں آ رہی ہے تو اس باتوں کا انکار نہیں کیا جا سکتا ہے وہ تو مسلم ہے ماں کے پیٹ سے جو ہی وہ نکل جائے گا اس کو سارا نظارہ اس کے سامنے آ جائے گا دنیا کی حقیقت سامنے آ جائے گی یہاں کی بہاریں سامنے آ جائے گی اور یہاں کی ہوائیں سامنے آ جائے گی یہاں کی نہریں یہاں کے باغات یہاں کی کھیتیاں یہاں کی زمین یہاں کی مصیبتیں یہاں کی راحتیں یہاں کی لذتیں یہ ساری چیزیں اس کے سامنے آ جائے گی اب اگر مقابلہ کیا جائے تو وہ تو ماں کے پیٹ کو ہی سب کچھ سمجھ رہا تھا اس کی دنیا وہی تھی اللہ نے سارا بندوبست اس کا وہیں کا کر رکھا تھا اس نے تو یہی سمجھ لیا تھا کل کہ بس یہی
यहाँ की तो बहुत बड़ी ज़मीन है, यहाँ की तो मुसीबतें बहुत बड़ी है, यहाँ की तो राहतें बहुत बड़ी है। इसी तरह आप समझिए हम दुनिया में हैं, हमसे जो कहा जा रहा है कलामुल्लाह के ज़रिए, कलाम मुस्तफ़ा के ज़रिए हमें समझाया जा रहा है, अब इस दुनिया में आए हो, इस आलम में आए हो, इस आलम को छोड़कर तुम्हें दूसरे आलम में भी जाना है। वहाँ मुसीबतें भी है, वहाँ राहतें भी है, वहाँ लज्जतें भी है, लेकिन याद रखो यहाँ अगर कोई मुसीबत आ गई, कोई गम आ गया, अगर किसी को मुसीबत आ गई ख़त्म हो जाएगी। अगर दुनिया की आग में तुम्हें जला दिया गया तो यहाँ की आग तुम्हें क्या करेगी, थोड़ी देर के लिए जलाएगी और फना कर देगी। लेकिन हम पूछते हैं आखिरत की आग से, कुरान पाक हमें बताता है वहाँ की आग कैसी होगी, वो बिल्कुल राख नहीं कर देगी, वहाँ अजाब मुसलसल रहेगा, वहाँ की मुसीबतें बहुत बड़ी है, ख़त्म होने वाली नहीं है। तो दोस्तों वो आलम भी हमारे सामने है और उस आलम का इनकार भी नहीं किया जा सकता, उस मुसीबत का इनकार भी नहीं किया जा सकता। जिस तरह माँ के पेट की दुनिया का वहाँ का रहने वाला बच्चा इनकार नहीं कर सकता, इसी तरह उस आलम का इनकार भी नहीं किया जा सकता। वो आलम भी हमारे सामने आने वाला है, वहाँ की मुसीबतें भी सामने आने वाली है, वहाँ की लज्जतें और राहतें भी सामने आने वाली है। कोई कुरान पाक की एक आयत से आप समझ लेंगे कि वहाँ दोजख कैसी होगी, जब दोजख में चले जाएंगे तो वो यूँ कहेंगे कि लिया कजी आलेगा रब को, यूँ कहो कि फैसला कर दिया जाए, हमारा खात्मा कर दिया जाए, हमें मौत क्यों नहीं आ रही, क्या वजह हो गया, ये दोजख की आग कब तक बर्दाश्त करते रहेंगे, फैसला कर दिया जाए, बस हमें ख़त्म कर दिया जाए। लेकिन हुक्म क्या होगा, औला इन्नकुम माकिसून, अरे पड़े रहो यहीं पर, अब तुम्हें निकाला नहीं जाएगा, फनाइयत तो दुनिया में थी, यहाँ फनाइयत नहीं है। दुनिया आरजी थी, वहाँ की हर चीज़ आरजी थी, वहाँ की मुसीबतें आरजी थी, वहाँ जो तुम्हें मुसीबतें पहुँच रही थी वो भी आरजी थी और वो भी बहुत हल्की थी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिफात का ज़ुहूर जिस तरह माँ के पेट में जो बच्चा होता है उस पर होता है, लेकिन जब दुनिया में आ जाता है तो अल्लाह की जो सिफात हैं उनका मज़हर और भी ज़्यादा हो जाता है। अपनी हिकमत के एतबार से अल्लाह खिलाता उस बच्चे को भी है, लेकिन इतना नहीं खिलाता जितना दुनिया में आने के बाद खिलाता है। मुसीबतें तो उस पर भी आती हैं, लेकिन ऐसी मुसीबत नहीं आती जैसी दुनिया में आने के बाद आती है। और फिर दुनिया अल्लाह की हर मुसीबत को बर्दाश्त नहीं कर सकती। आप नहीं देखते कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पहाड़ पर हैं, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पहाड़ के पास हैं और अल्लाह की तजल्ली पड़ती है पहाड़ पर तो पहाड़ की हालत बदल जाती है और हज़रत मूसा की हालत भी बदल जाती है। हज़रत मूसा गिर पड़ते हैं, अल्लाह की तजल्ली जो ही पड़ती है। तो यहाँ अल्लाह की अगर मुसीबतें आ जाए तो दुनिया के अंदर ताकत नहीं है कि दुनिया अल्लाह की मुसीबतों को और अल्लाह के अज़ाब को झेल सके। अल्लाह मुसीबतें देता है इस दुनिया में, लेकिन हल्का सा नज़ारा और हल्का सा मज़हर पेश करता है। अगर वाकईतन अल्लाह अपनी तजल्ली भी डाल दे, वाकईतन अल्लाह अगर अपना अज़ाब भी इस दुनिया पर डाल दे, इस दुनिया के अंदर ताकत नहीं है कि अल्लाह के अज़ाब को झेल सके। इसी तरह यहाँ ये दुनिया फ़ानी है, यहाँ हर राहत इंसान बर्दाश्त नहीं कर सकता, हर राहत ले नहीं सकता, इसलिए कि राहत अगर मिल भी जाए बहुत बड़ी तकलीफ आने वाली है जिसको हम मौत बोलते हैं, मौत पर ख़त्म हो जाएगी। तो फरिश्तों से कहेंगे अरे हमें दोजख में कब तक पड़े रहेंगे, जवाब ये दिया जाएगा यहीं पड़े रहो। औल इन्नकुम माकिसून, अब हम जन्नत का मुख्तसर सा नज़ारा भी आपके सामने करते हैं। वलकुम फीहा मा तश्तही अनफुसुकुम, जन्नत में वो मिलेगा जो तुम्हारा दिल चाहेगा।
और दिल और नफ्स क्या क्या नहीं चाहता है। मन तो चाहता है कि आज तंदुरुस्ती है तो तंदुरुस्ती बाकी रहे, बीमारी ना आए। मन ये चाहता है कि आज मुझे जवानी मिली हुई है, जवानी ख़त्म ना हो। मन ये चाहता है कि मुझे ये महल मिल गया है, ये महल मुझसे किसी भी तरह न छीने। अगर हम दुनिया में देखें, एक आदमी तंदुरुस्त है, वो चाहता है कि तंदुरुस्ती बरकरार रहे, नहीं रह सकती चाहे अपने वक्त का बादशाही क्यों ना हो। एक आदमी पर दुनिया में जवानी आ गई, वो चाहता है कि मेरी जवानी ख़त्म ना हो। इस दुनिया में एक आदमी पर जवानी आ गई, वो चाहता है कि मेरी जवानी बरकरार रहे, नहीं रह सकती। एक आदमी पर उस दुनिया में मालदारी आ गई, वो चाहता है कि मेरी मालदारी बरकरार रहे, रह तो सकती है लेकिन मौत तक। एक आदमी को अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बहुत अच्छा रहने का मकान दे दिया, वो चाहता है कि ये मकान मुझसे न छीने, इसी में रहूं और पूरी ज़िंदगी इसे में गुजर जाए। गुजर तो सकती है लेकिन मौत आएगी, छोड़ना पड़ जाएगा। अब हम आखिरत के नज़ारे को आपके सामने पेश करते हैं। जन्नत में जाने के बाद इंसान के दिल में ये बात आएगी कि मुझे जवानी मिल गई है, जन्नत में आने के बाद जवानी बरकरार है, बरकरार रहेगी। जन्नत में जाने के बाद कोई बीमारी नहीं है, तंदुरुस्ती तंदुरुस्ती है जन्नत में जाने के बाद। जन्नत ये चाहेगा मुझे कभी बीमारी ना आए, बीमारी कभी नहीं आएगी दोस्तों। जन्नत में जाने के बाद जन्नत ये चाहेगा कैसी कैसी लज्जतें, न मजदूरी करनी पड़ती है, न मेहनत करनी पड़ती है, बस मेहमान नवाजी हो रही है। दुनिया में तो 3 दिन की होती है कम से कम, उसके बाद मुँह चढ़ जाया करता है। यहाँ तो हमेशा हमेशा की मेहमान नवाजी अल्लाह के दरबार में हो रही है। चाहता है कि जन्नती मुझसे जन्नत की नियामतें न छीने। अल्लाह ने पहले ही कह दिया कि तुम उसमें हमेशा रहोगे, फीहा खालिदून, तुम उसमें हमेशा हमेशा रहोगे। तो दोस्तों बुजुर्गों, हमारे सामने आ गई, यहाँ की मुसीबत भी आ गई, यहाँ की राहतें भी आ गई। हमने यहाँ की मुसीबत का मुकाबला किया वहाँ की मुसीबत से, तो हमें नज़र आया यहाँ की मुसीबत तो कुछ भी नहीं है। यहाँ की राहत का हमने तजर्बा कर लिया, लेकिन यहाँ की राहत का मुकाबला किया वहाँ की राहतों से, तो हमें पता चल गया यहाँ की राहत तो बस बराए नाम है, दिल बहलाने के लिए है यहाँ की राहतें। यहाँ की जवानी दिल बहलाने के लिए है, लेकिन वहाँ की राहतें हमेशा हमेशा की है। दोस्तों बुजुर्गों, जब हमारे सामने ये दोनों चीज़ें आ गई, अब ये चीज़ कैसे मिलेगी, तो इसके लिए अल्लाह ने अपने नबियों को भेजा और नबियों ने हमें जहन्नम से बचने का तरीका बता दिया और जन्नत में जाने का तरीका बता दिया। इसी तरीके का नाम है शरीयत और सुन्नत। जो शरीयत और सुन्नत पर अपनी ज़िंदगी गुजार कर चला जाएगा वो ऐसी जन्नत में जाएगा जिसका तज़किरा मुख्तसर तौर पर आपके सामने ज़िक्र किया गया। अल्लाह मुझे और आपको ऐसी ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता